एक दिन जंगल में तेज हवा चलने लगी, बादल गरजने लगे और आसमान काला हो गया। सारे पक्षी डर गए, सब इधर उधर उड़ने लगे। अरे, ये तो बहुत जोर की आंधी है, अब हम कहाँ जाएं? तोता कुछ पल सोचता है और फिर चिल्लाता है, सुनो दोस्तों, पेड़ की डाल में एक छोटा सा घर है, सब वहीं आ जाओ। सब पक्षी वहां आ गए। चिड़िया, गौरैया, बुलबुल, सबको तोते ने बचा लिया। हवा धीरे धीरे रुकती है। सुबह जब सूरज निकला, सब बोले, तोते, तू सबसे बहादुर है। और उस दिन सबने सीखा, छोटे भी बड़े काम कर सकते हैं।